सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, यह वर्क क्लोवर के नाम से इस घास को जानते हैं। यह वार्षिक पौधा है यह और फलीदार होता है, जो मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ाकर उर्वरता को बढ़ाता है। इसका उपयोग विशेषकर उत्कृष्ट हरी खाद और चारा फसल के रूप में की जाती है। इसकी घनी जड़ें और ज़मीन पर फैलने के कारण यह ढलानों पर मिट्टी के कटाव को रोकने में सक्षम है। यह पौष्टिक चारा है जिसे मवेशी और भेड़ बहुत पसंद करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।